बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका होस्ट मोहम्मद अकरम। आज की वीडियो में हम बात करेंगे बिलोर के ये जो पर होते हैं ये कैसे चेंज होते हैं। ये न्यू आल्टो 660 के बिलोर और पर हैं, मोटर है। तो इसके पर निकालने का ये तरीका दिखा रहे हैं आप सब भाइयों को। ये इसको बोलते हैं 22 का नट। ये सेक्शन और ये जो डिस्चार्ज वाला नट होता है ना, फ्लेयर वाला, वो उसके अंदर ये 12 वाला बोल्ट नट और बोल्ट वेल्ड कर लें। ये ऊपर वो टाइट करेंगे तो ये जो है ना, जो ऊपर बिलोर के अंदर वो उन्होंने वो कॉलर वाली वो बुश बनाया हुआ है, वो ऐसे निकल जाता है इसके साथ। ये देखें, अभी हम आपको टाइट करके दिखाएंगे, ये बाहर निकाल के भी आपको तरीका दिखाएंगे ताकि ऐसा आइडिया सब भाइयों के पास आ जाए। ये अब ये ऐसे ये ऊपर ना 12 का नट लगा हुआ है, ये बोल्ट टाइट करेंगे। ये जो पर हैं, ये पर के ऊपर जो लॉक लगा हुआ है, ये आराम से आसानी से बाहर आ जाएगा। तो अक्सर लोग ऐसे ऐसे निकालते निकालते जो है ना वो पर तोड़ देते हैं। ये ऐसे टाइट हो गया। अब ये 12 का बोल्ट लगाएंगे। वो जो आगे लॉक है वो प्लास्टिक का बना हुआ, वो आराम से बाहर आ जाएगा। इससे बड़ी आसानी, पर चेंज करने हो या किसी इसकी जो मोटर होती है वो ख़राब हो जाए, ये ऐसे तरीके से निकालें। ये इससे कोई चीज़ ख़राब नहीं होती। बड़ा आसान सा और सिंपल सा ये तरीका है। ये वीडियो इसलिए बनाते हैं कि सब भाई जो हमारे पास इंफॉर्मेशन होती है वो सब भाइयों तक हमारी कोशिश होती है कि वो पहुंच जाए। ये देखें, ये अब पीस बाहर आ गया बड़ी आसानी से, इसका कोई चीज़ ख़राब नहीं हो। अब इसको खोलने के लिए आगे कोई एल की रख दें इसके अंदर, या ये देखें एल की रखी है मगर एल की से बड़ी मुश्किल से खुलेगा। इसके अंदर कोई चाबी रख के इसको दोबारा घुमाएंगे वो आसानी से खुल जाता है। यह पेचकस की दोनों तरफ से पेचकस लगाने, ये ऐसे ऊपर करेंगे ये पार बाहर आ जाएंगे। कोई पार चेंज करने हो इस तरह, या किसी मोटर चेंज करनी हो, वो भी ऐसे हो जाता है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दें और सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को दबा दें। मज़ीद इस तरह की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें।